कप्तान मिसबा को किसी तपस्वी ने यकीन दिलाया है कि सरफराज धोखा देगा, शायद इसीलिए उन्हें मौका ही नहीं मिल रहा। कप्तान बाबू, उस वर्ल्ड कप माँ तीसरी बार मैच बाहर बैठ के देखा है और तुम्हार रॉन्ग नंबर अकमलवा फिर दुई थू कैच गिरा दिया। अकमलवा फिर की ले रहा है, कौन फिर की ले रहा है? कप्तान बाबू, तुमको पीके भी बोला था ये सरफराज धोखा नहीं देगा। सरफराज विकेट कीपर बैट्समैन है, नंबर 6-7 में खेलते हैं, हमें ओपनर की जरूरत है, उसकी टेक्निक यहाँ के पिचेस के लिए उतनी सूटेबल ना होगी तो फिर क्या करेंगे? रॉन्ग नंबर है, रॉन्ग नंबर है, रॉन्ग नंबर है, रॉन्ग नंबर, ये रॉन्ग नंबर है, ये रॉन्ग नंबर है। इट्स अ शॉट बॉल, इट्स गॉन, ग्रेट शॉट, लुक एट दिस, व्हाट अ शॉट, अ गुड शॉट, वाइड डिलीवरी, अनदर बाउंड्री टू सरफराज, the sweep comes straight away. Tom Longshaw, not the Adelaide Oval, that'll run away. It's away. Big shot this time, gets it into the gap, this will scutter away. There it is, at long last. All we can celebrate now, we must have been rehearsing this for a long, long time. Well played. What a performance. I think I'm starting to go beat for it. Well, it's gone, is he? Umpire raises the finger. What a magnificent result for Pakistan. He doesn't like it. But there was certainly a sound and an edge. Oh, he's got a nick this time, yes. Oh, now then, is that carry? That is a stunning catch. Low, very. This time it's one swing too many. Dale Steyn had to go. He was living dangerously. And the big man. Oh, he goes down the pitch again. There's a huge appeal. Go! देंगे आपको यहाँ पर यह अहम खबर, सरफराज अहमद को वनडे टीम का नया कप्तान मुकर्रर करने का फैसला किया गया है। चेयरमैन पीसीबी कहते हैं कि अजहर अली ने कप्तानी छोड़ने की पेशकश की थी। इस अहम खबर से यहाँ पर आपको हमने आगाह किया, सरफराज अहमद को वनडे टीम का नया कप्तान मुकर्रर करने का फैसला किया गया है। चेयरमैन पीसीबी कहते हैं कि अजहर अली ने कप्तानी छोड़ने की पेशकश की थी, जिसके बाद अब ये फैसला किया गया है कि सरफराज अहमद को वनडे टीम का नया कप्तान मुकर्रर किया जाए। सरफराज अहमद मायानाज पाकिस्तान टीम के विकेट कीपर के तौर पर जिम्मेदारियां अपनी निभाते रहे हैं और कई मौके पे बेहतरीन बैट्समैन भी साबित हुए। सरफराज अहमद को अब वनडे टीम का नया कप्तान मुकर्रर करने का फैसला किया गया है। It's enormous. It's India versus Pakistan in the ICC Champions Trophy 2017 from its best in Birmingham. Oh, gets smacked on a big wicket. Such a good shot. It's poor delivery. Sounded sweet. And the distance is fine. Brings up the 50 as well for Rohit Sharma. What a way to get there. Slow delivery. Get a single, a fumble, might just get them an extra run. And the 50 comes up for Shikhar Dhawan. It's a miss hit, miscue. Hasan Ali gets to the ball and he presses it. This time in the air. Will not be an easy catch. Well, they drop it again. This time over covers. It finds the fence. Pakistan will need 324 to win from their 48 overs.
That's a nice way to begin your innings. It's a four. Flash hard. That was a cheery behind that shot. He'll get four runs for it. Good shot. On the up. Get four runs for it. Just a nice swing. Close. And given. Width again. And this time straight to the fielder. Top edge this time. And taken. Oh, chance of a direct hit and it's gone. Shreve Malik taken out by the brilliance of Jadeja. That's the one to the onside again, hitting across the line. This should be out. Caught a deep gap. Jadeja strikes again. In the air, gone straight to him. Pakistan against the wall, it is ending. In the end, India won by 120. It's promised to be a classic. Pakistan versus India, it can't get better than that. The final of the ICC Champions Trophy 2017, India winning the toss, electing to field first. It this time, that's exactly what Ramiz was talking about. There will be a chance. This may work for Pakistan. He's clearly over the line and it's a no ball. Come back, Fakhar Zaman. You're breathing again. That's gone. Four for Fakhar Zaman. He can do that. Very unorthodox in approach and mighty effective. That's the first six of the innings and comes from Azhar Ali. Good shot. Four push. That's going to get him four. 15 on the leg side. And he has 50. Just a tickle on the leg side. And they need their senior players to stand up. That's a big shot. Big six. Fakhar Zaman has played a lovely shot down the ground. That's going to be four, and that's going to be 100. His first one day international 100, and what a stage to get that in. It's gone in that direction. First ball has disappeared for a six. Pressure on Ashwin, and what batting from Fakhar Zaman. Oh, big one from Hafiz. 300 for Pakistan. Hit hard in front of square, long way back. Straight hit, straight hit. Six. Great result. And he's played a blinder here. Well, there it is. India will need to create history. They go on and win this Champions Trophy 2017. 339 is the total they'll need to chase. 322 is the previous record here at the Oval. एक ही नाद मुझे आती है जो मैं हमेशा पढ़ता रहता हूँ लोग बोलते हैं मुजरिम हूँ जहां भर का महशर में भरम रखना रुसवाए जमाना हूँ कमली में छुपा लेना मुजरिम हूँ जहां भर का महशर में भरम रखना रुसवाए जमाना हूँ कमली में
छुपा लेना मकबूल दुआ मेरी मंजूर खुदा करना जब वक्त नजा आए आका दीदार अता करना सरफराज माशाल्लाह सुभानअल्लाह आप मुझे बताइएगा कि चैंपियंस ट्रॉफी में जब पाकिस्तान की टीम जाती हम लोग भी काफी क्रिटिसाइज करते रहे दुनिया कहती है कि हार को पहचाना बड़ी बात होती है लेकिन पाकिस्तान को तो जीत पहचाना ही मुश्किल हो रहा है जैसे देखो भारत पर ऐसे भड़ास निकाल रहा है जैसे एक ट्रॉफी न जीत ली हो बल्कि दुनिया फतह कर ली हो हर जगह खेल भावना को दरकिनार किया गया पाकिस्तान में लेकिन खेल भावना को सिर आंखों पर बिठाने वाली टीम इंडिया जब पवेलियन लौटने लगी तो पाकिस्तानी फैंस ने बदतमीजी की सारी हदें पार कर दी आज पाकिस्तानी कौम ने पाकिस्तानी टीम ने कपूर फैमिली को और भारत को ये खास तौर पर ये बता दिया है कि 14 अगस्त को पाकिस्तान मारे वजूद में आया था लिहाजा फादर्स डे भी हमारा है तुम्हारे असल बाप हम हैं और हमने बता दिया बाप बाप होता है और पाप पाप वो शख्स जो दो दिन पहले तक ढंग की दो लाइन न बोल पाने के लिए सोशल मीडिया में बदनामी के रिकॉर्ड बना रहा था अब मौका मौका गा रहा है ये तस्वीरें मंगलवार को टीम के कराची पहुंचने के बाद की हैं। सड़क पर पाकिस्तानी फैंस का हुजूम टीम इंडिया की हार को सेलिब्रेट कर रहा है और बालकोनी में खड़े सरफराज मौका मौका गा रहे हैं गाइए गाने गाइए झूमिए नाचिए क्योंकि दिन आपका है हॉबी क्रिकेट टीम के कप्तान सरफराज अहमद और साबिक कप्तान यूनुस खान को क्रिकेट में बेहतरीन खिदमात पर सितारा इम्तियाज से नवाजा गया खिलाड़ियों को ये एतज़ाज़ गवर्नर से दिए गवर्नर ऑफ कराची ने मुनक्का तकरीबी मुख्तलिफ शोबाजात में खिदमात अंजाम देने वालों को सरकारी एतज़ाज़ से नवाजा गया पाकिस्तान को चैंपियंस ट्रॉफी का चैंपियन बनाने वाले कप्तान सरफराज अहमद और टेस्ट क्रिकेट में 10,000 रन बनाने के एजाज हासिल करने वाले पांच कप्तान यूनुस खान को सितारा इम्तियाज दिया गया उन्हें ये एजाज क्रिकेट में बेहतरीन खिदमात के सिले में नवाजा गया सरफराज अहमद के एजाज हासिल करने वाले पाकिस्तान के कम उम्र तरीन खिलाड़ी बन गए What's he saying there, Ramiz? Difficult really to translate that. It's a big long sentence. Obviously, feeling that the left-hander has been very lucky. ICC ने सरफराज अहमद पर चार मैचों की पाबंदी लगा दी है जबकि जराए के मुताबिक सरफराज अहमद ने जनूबी अफ्रीकी सयाफाम खिलाड़ी को तनकीद का निशाना बनाया था चौथे वनडे मैच में सरफराज अहमद की जगह शुएब मलिक अब कप्तानी कर रहे हैं इसी पर बात करेंगे हम पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूंगा और उसके बाद जो है पीसीबी चेयरमैन एहसान मानी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने मेरी एबिलिटी पर ट्रस्ट किया और उसके बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की पूरी टीम मैनेजमेंट का शुक्रिया अदा करूंगा कि जिस तरीके से उन्होंने मुझ पर एतमाद का इजहार किया तो मेरे लिए बहुत ही फ़ख्र की बात है और इंशाल्लाह जो मुझे कॉन्फिडेंस मिला है जो कॉन्फिडेंस दिया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इंशाल्लाह इसको मैं अपनी टीम में ट्रांसफ़र करने की भरपूर कोशिश
भारत के हाथों कौमी क्रिकेट टीम की शिकस्त पर साबिक फास्ट बॉलर शोएब अख्तर भी गुस्से में आ गए। शोएब अख्तर का कहना था कि सरफराज ने ब्रेन लेस कप्तान होने का सबूत दिया। हसन अली को PSL के अलावा आलमी मैचेस पर भी तवज्जो देनी चाहिए। हमारी हिस्ट्री नहीं चेसिंग की, और जब टॉस जीत के मौका मिल गया था तो खुदा के बंदे जाके अंदर 240 करता या 50 करता और कोई पता नहीं 300 हो जाता, तो 300 होता तो मैं देखता हिंदुस्तान कैसे करता। लेकिन येट अगेन ब्रेनलेस कप्तानी और बिल्कुल ही एक जिसे पंजाबी जबान में कहते हैं बिल्कुल रलू कटा नजर आया हमारा कप्तान। भाई भाई आप सुअर जैसे मोटे क्यों हुए? बड़े मोटे हो, बड़ा नाम पाकिस्तान का रोशन किया आपने। सुअर जैसे मोटे हो, कम डाइट क्या करो? इतने खेल अंग्रेजा की तरफ आंदन सारे खेडन हराम है। उल्लुमा अहदसा शैतान वहमलहु अहलुल गफलत फहु हराम अलल मुस्लिम। इस खेड नु शैताना इजाद किया होवे ते गफलत वाले लोग खेडदे होवन मुसलमान ते हराम है। क्रिकेट इजाद ही काफिर दी, खेडन वाले शैतान गाफिल मुसलमान वास्ते हराम है। क्रिकेट हो गई, हाकी हो गई, सब फिरेंदे अंग्रेजा की मुशाबत और मुसलमान नु काफिर की मुशाबत करनी हराम है। जो खिलाड़ियों को पसंद कर वर्ल्ड कप के बारे में हम लोग यहाँ पे सब बैठे हैं, मैं तो थोड़ा सा आपको बता दूँ कि हमारी जर्नी कैसी रही। ऑब्वियसली आप सबको पता है कि वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ हमारा पहला मैच था जिसमें हम जो है अच्छा नहीं कर सके, लेकिन जिस तरीके से हमने इंग्लैंड के खिलाफ कमबैक किया, होम टीम थी, फेवरेट टीम थी, बड़ा अच्छा ज़बरदस्त कमबैक किया, एक अच्छा मोमेंटम हमारे पास आ गया था। लेकिन उसके बाद जो अनफॉर्चुनेटली हमारा श्रीलंका वाला मैच जो है जो कि वॉश आउट हो गया, और उस वक्त हमारे पास मोमेंटम मौजूद था, लेकिन जिस तरीके से हम ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के खिलाफ खेले वो एज ए टीम हमने बिल्कुल अच्छा नहीं खेला, जिसकी वजह से हमें वो दोनों मैच जो है वो लूज़ करना पड़े। और उसके बाद जो 7 दिन थे वो एज ए टीम और एज ए कैप्टन हम लोगों के लिए बहुत टफ थे, क्योंकि जो जो चीज़ें हमारी टीम के साथ हुई, जो जो इंसिडेंट हुए और जो जो वाकयात हुए वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं था एज ए टीम। और जो है उस वक्त जो है वहाँ पे जो हमें कुछ मैसेज जो है मौसूल हुए, जिसमें उस वक्त के करंट प्लेयर्स जो वहाँ पे मौजूद थे, कुछ कमेंटेटर थे जिन्होंने हमारी बड़ी हौसला अफजाई की वहाँ पे कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये टीम है, पार्ट ऑफ गेम है। और उसके बाद जो है वो 7 दिन जो है 2 दिन का हमने ऑफ लिया, और उसके बाद एज ए कैप्टन मैंने टीम मीटिंग कॉल की जिसमें मैंने तमाम प्लेयर्स को बुलाया, जिसमें हमारी मैनेजमेंट नहीं थी, और उन तमाम प्लेयर्स से मैंने बैठ के यही बात की थी, जो कि हमारे पूरे 15 प्लेयर्स थे, उनसे यही बात की कि एज ए टीम हम लोग कहीं ना कहीं कोई मिस्टेक कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो है हमारी एज ए टीम जो है वो अच्छी कारकर्दगी नहीं आ रही है। जिसमें मैंने जो मेरे दिल में बातें थी, जो मैंने एज ए टीम एज ए कैप्टन मैंने नोट किया पहले 5 मैचों में, तो मैंने वो लड़कों से डिस्कस किया, और बहुत अच्छी चीज़ ये थी कि हमारी टीम ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स किया, जिसमें तमाम प्लेयर्स ने अपनी अपनी राय दी। और जिस तरीके से आखिरी 4 मैचों में एज ए टीम हमने कमबैक किया वो बहुत ही आउटस्टैंडिंग था आप सबके सामने परफॉर्मेंस है। और अनफॉर्चुनेटली जो है हम जो है सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर नहीं पाए, और इस बात को हम तस्लीम करते हैं कि पहले 5 मैचों में टीम ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया, लेकिन जिस तरीके से टीम ने आखिरी 4 मैचों में परफॉर्म किया वो बहुत आउटस्टैंडिंग था। सरफराज शुरू में तो हम हारे वो सबको ही पता, लेकिन उसके बाद टीम ने ज़बरदस्त कमबैक किया और हम मैचेस जीते भी हैं, लेकिन बिला वजह की जो तनकीद होती रही, चाहे वो साबिक क्रिकेटर्स करते रहे हों या बहुत सारे लोग करते रहे हों, इससे टीम के खिलाड़ियों पर कितना असर पड़ा? क्योंकि बहुत सारे खिलाड़ी इससे काफ़ी परेशान भी हुए, ग्राउंड में भी वोटिंग होती रही और बाहर भी जब आप लोग जाते थे तो वहाँ पर कोई ऐसा था, तो क्या इसका प्रेशर था कि आप मैच तो खेलते रहे लेकिन आपका ध्यान बढ़ गया जिससे एवरेज की तरफ या रन रेट की तरफ आपका ये ध्यान नहीं गया? देखिए जहाँ तक रही तनकीद की बात, तो ऑब्वियसली जब आप बुरा खेलते हैं तो तनकीद ज़रूर होती है, और पहले 5 मैचों में हमने बुरा खेला उस चीज़ को हम मानते हैं। लेकिन जो आपने तनकीद की बात की, देखें क्रिकेट पे होती है, किसी को कोई भी मसला नहीं होता, लेकिन कुछ चीज़ें मैंने बताया ना कि इंडिया के मैच के बाद ऐसी बहुत सी चीज़ें हुई जो कि लड़कों के लिए मेंटली जो है वो बहुत ज़्यादा हर्टिंग थी। ऐसा नहीं था कि हमें अफसोस नहीं था, हमें भी उतना ही अफसोस था जितना हो सकता है कि आप लोगों को हो, जो लोग टीवी पे बैठते हैं, जो हमारे फैंस हैं, क्योंकि हम लोग भी पाकिस्तान टीम के लिए खेलते हैं और हमें भी उतने उससे ज़्यादा दर्द होता है, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम कोई भी हारने के लिए नहीं जाते वहाँ।